बस बैंड लगे हैं। बैंड आई है राइट। सबसे अच्छे वाला होता है राइट चैन कवर। हाँ जी भाई। अच्छा बढ़िया। हाँ हाँ, बाकी मैं चेक किया, वजन चेक किया, चादर इसकी बड़ी चादर मोटी है। बेहतरीन है। बढ़िया। ना जंग नहीं खाएगा जल्दी, ऐसे जल्दी जंग नहीं खाएगा। हाँ जी इंशाल्लाह ताला। जैनमन कौन सा होता है? जैनवन होता है होंडा एटलस का। वो उसका होता है, वो कितने का है? वो मेरे साथ से होगा 1300 रुपये का होगा। अच्छा अच्छा ये सही। कितने का है? ये 880 का 850 का दिया। हाँ तो ठीक है। उसका भी इसी वो होंडा कंपनी की वजह से ना इतना ज़्यादा महंगा है। हाँ वो सादर कंपनी वो। कंपनी का है, वेट उसका भी इतना ही होता है, चादर उसे भी इतनी गेज की लगी होती है, सिर्फ ओके वो जैनवन है। वो जूता जैनवन भी ये देखे ना, होंडा एटलस का भी लेंगे वो बहुत महंगा है। ये आया हुआ 13 साढ़े 1300 का, कितने का मिला? ये 1500 का कह रहे थे, 1450। हाँ तो बस सही है, वो आएगा 24-25 होगा। 1500 काम का भी यही है। बस चीज़ अच्छी होनी चाहिए, बात ये अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह बस रहम करे। अच्छी चीज़ डाल जाए ना, फिर बार बार काम नहीं करवाना। ना वही वो है ना, चीज़ में और हल्की चीज़ में 150 रुपये का ही फर्क होता हाँ है। ऐसे ही तो वो फिर हल्की डालो ना, फिर 2 महीने बाद फिर वो है ना, महंगा रोए एक बार, सस्ता रोए बार बार। बार ये वो कहानी है। एक्चुअली लेकिन वो भी बंदा बेचारा गरीब मजबूर होता है जो सस्ता लेता है, उसके पास पैसे नहीं होते बेचारे के, और बस गुर्बत का तमाशा बन जाता है। और क्या है, और ये बंदा जलील हो जाता है। एक चीज़ 1000 की है, एक 700 की, वो कहता है यार अभी 700 वाली डाल दो, हाँ तो पैसे नहीं जेब है। नहीं होती ना। हाँ बेचारे के कारोबार जो हाँ नहीं है, वो उसको गाड़ी भी चलानी है बेचारे को और जलील और काम परेशान हो जाता है। बस अल्लाह ताला परेशान के सही। ये कोरोना के बाद ही इतने हालात ऐसे हुए हैं। हाँ जी, ऐसे तो ही। पहले तो लोग माशाल्लाह कारोबार चल ही रहा था लोगों हाँ का। ऐसे ही है। वीडियो बना रहे हैं। हाँ यूट्यूब जिंदाबाद, यूट्यूब पे जाएगी। उधर भी टायर वाले की बनाई है। कभी भी वीडियो बनाए ना, अपने बंदे को बता दिया करें कि यार मैं वीडियो बना रहा हूँ, आपको कोई इतराज़ तो नहीं। हाँ। कई लोग इस चीज़ का ना इशू बना लेते हैं। हाँ ऐसे ऐसे वो फिर नाराज़ हो जाए, कोई मसला बन जाए। पहले कहता हूँ यार मैं ये हाँ ऐसे ही वीडियो है। बनाने लगा हूँ, कोई हाँ। आपको इतराज़ तो नहीं है। हाँ ऐसे ही। कई लोग शौक में कहते हैं नहीं नहीं भाईजान बनाएं जैसे मर्जी बनाएं। हाँ ऐसे ही है। वो फिर बंदा खुले दिल से बनाता है। हाँ ऐसे ही तो है। ऐसे बगैर बताए करो ना, हाँ। तो अगला वो गुस्सा सब करता परेशानी बन सकती है। वो क्या है, आप पूछे बगैर। हाँ यार तुमने वीडियो बना रहे हो कोई। ये बड़ा इलीगल है बाकायदा, किसी की वीडियो बनाओ ऐसे बगैर बताया तो वो इलीगल है। केस कर सकता है, बाकायदा केस हो जाता है। यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। कभी भी किसी जगह पे भी बनाए ना, कॉलेज में, स्कूल में, कहीं भी, तो उसे पहले पूछ लें कि यार मैं वीडियो बनाना चाह रहा हूँ यूट्यूब के ज़रिए से, तो आपको कोई इतराज़ तो नहीं। ऐसे ही। ये ऐसी चीज़ है कोई भी इतराज़ नहीं कर सकता। एक्सल किसी को एक्सल था नहीं हमारा, एक्सल था लेकिन वो ख़राब कर रहा था। नहीं है थोड़ा ही मेरे को और लानी है, बातें लानी है ऐसे ही। हाँ एक्सल में क्या मसला था? ये एक्सल की ना अंदर से चूड़ी खराब हो। लगा दो बेटा। क्या मसला आ गया? कितने का एक्सल कितने का दिया है फिर? ये तो और बिल बन जाएगा। हाँ लेकिन चीज़ यार हो जाएगा अच्छा। वो तो है, ये कोई बात सही निकला है तो फिर दोबारा यही। नहीं, अगर सही होता ना हम पैसे नहीं लगवाते कस्टमर। हाँ ऐसे। हाँ मसला कर रहा था ना, इसलिए फिर बुशों को ख़राब कर देना था। की चाहिए की चाहिए सीधे मूला बेच कर। अच्छा नहीं काम दे रहे नहीं भाई, कल वो रखी थी नहीं उधर ना, अरे टांका लगा लो। चूहे की शाफट हो गई खराब, खाली गेट लीवर होता ना, तो बंदा गेट लीवर नवा पा दे काम क्या जाए। पिछली साइड तो ना उनको एक टांका ला दे बैक साइड तो, ताकि कल ਨੂੰ खोलना पवे ना आसानी ना खोल जाए। नहीं नहीं तुम आप जाओ, मुंडा जरा काम करवा रहा है वो वेल्डिंग वाले का काम यार, उन्होंने पता होता है उनको बैक साइड तो ना एक टांका ला दे, रोड पहले बंद कर देना उनको बैक साइड तो ना
ਇਹ ਨਾਲ ਹੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਬਲਕਿ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬੰਦ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੋ ਚਲੇ ਇਹ ਨਾਲ ਹੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਜੋ ਕੰਮ हाँ जी उनको भैया टांगा ला दिया आपका चैनल बना हुआ यूट्यूब का हाँ जी, हाँ जी, 2 बनाए हुए हैं। दो मास्टर एक पहले मोबाइल पे थे, अब ये और लिया और दूसरा बनाया। ये मशीन बड़ी बेहतरीन लगाई हुई है, ये बाइक को उठाने वाली। इससे ये होता है कि जरा काम खड़े होके ना आसानी से हो जाता है, बैठे कर रहे हैं ना आसानी बार उठना पड़ता है आसानी से तो सारा सामान पास होता है ऐसे ही आसानी से हो जाता है, बेहतरीन हो जाता है। बैठ के ना थक जाता है, पाँव टांगे जवाब दे जाती, हाँ बार बार उठना पड़ता है ऐसे ही है। चैन की ना देखे घूरी भी निकालनी पड़ेगी अब हैं? इसकी एडजस्टमेंट हो गई है बंद हाँ। खत्म हो गई है चैन ना छोटा थोड़ा सा करना पड़ेगा एक स्टेप ना वो तो है, फिर उसकी सेटिंग में कच्ची बल चिमटा एंड था ना, उसके हिसाब से अब बनेगी। चलो लगाओ बेटा पुराना टायर नहीं लेकर आए पुराना टायर हाँ, वो टायर वहीं रहेगी। वो ले आते हैं और ट्यूब, मैं ट्यूब उठा के लाया, मैं ट्यूब मैंने पंचर लगवाने, न्यू ट्यूब है, ट्यूब एक पंचर भी नहीं है। मैं क्या पंचर कह रहे 100-150 पंचर, मैं क्या तू रहने दे मैं लगवा लूँगा। वो अपने चक्कर में कह रहा है ट्यूब छोड़ जा, मैं क्या न्यू ट्यूब पड़ी है, टायर चलो पुराना है समझ आ रहा है। टायर भी 80 रुपये का बिक जाता है अच्छा, मैं कह रहा था कि नहीं मैं बता देते ना। तो मैंने आपको स्पेशल खाए हुए टायर ट्यूब वापस ले आना हमने कहा चलो ठीक है नहीं, टायर फिर जाके उठा लेते हैं, हाँ टायर मैं फिर जाके लड़के को उठवा देता हूँ, फिर टायर दे दो। मजदूरी उसने अपनी ले लिया, उसने कहा मैंने तो अच्छा नहीं लगता खैर है अब उसके नसीब चलो। अल्लाहु अकबर बेटा हाथ में जा के ठीक है बादल का मौसम आ गया है, बारिश का कोई पता नहीं है ऐसे।
यार एक्सेल में आता अल्लाह इस तरह कर चेन के बदले पेज के दे नहीं है ना ये एक ही निकलिया है। ये बुश अच्छा वह नवे पाए सी ना इस कंपनी दे वो कामयाब नहीं हुए फिर ऐसे वाले ले आते हैं और नवे पाए ने लूज है मैं कहा नहीं यार नहीं चलने पाई अच्छे देते ये नहीं चाहिए, नहीं चलिए। हाँ ये नहीं चले वो एक्सल नहीं ना बिच वाड़ रहा सी ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਲ ਨਵਾਂ ਪਾਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਪਰ ਹੱਥੀ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਆ ਪਾਏ ਨੇ ਅੱਜ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਏ उसे एक्सल दे पैने हैं ये वाले इसे एक्सल दे पैसे हाँ जी या नवे एक्सल दे हाँ जी याद आया उस एक्सल दे पैंदे पुराने दे नहीं नहीं बस एक्सल का साइज हैं एक्सल का साइज कोई होता है ਇਹ ਬੁਸ਼ ਹਲਕੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵਾਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹਲਕਾ ਰਬੜੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਚੱਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਕੰਪਲੇਨ ਆਣੀ ਫਿਰ ਐਸਕੇਐਫ ਦੇ ਪਾਏ ਨੇ ਇਹ ਅੱਛੇ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕੰਪਲੇਨ ਵਾਲਾ ਯਾਰ ਕੱਟ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਖੁੱਲੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਲੇਕਿਨ रोज रोज टाइम ही नहीं ਹੁੰਦਾ ਟਾਈਮ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ये टाइम नहीं ਹੁੰਦਾ ਇਹਦੇ में बस पैर फट गया ਤੇ ਬਸ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਇਹ ਤਿੰਨ ਚੇਨ ਕਵਰ ਦੇ ਛੋਟੇ ਪੇਜ ਦੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਅਜੀਬ ਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਇਹ ਤਿੰਨ ਪੇਜ ਦੇ ਦੇਣਾ ਛੋਟੇ ਨਾ सीट खोल के ना कवर ना पाना लगे चैन कवर के पेज से फट गया किन्ने दी ਲਈ ਸੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 50000 ਦੀ ਲਈ ਸੀ ਹਾਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਰੇਟ ਵਧੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲਿੱਤੀ ਸੀ ਨਾ ने पिछले साल हो गया 16 ਮਾਡਲ हाँ 15 ਉਹਦੇ 15 ਮਾਡਲ ਦੀ 70000 ਰੁਪਏ ਬਾਕੀ ਹੁਣ 12 ਮਾਡਲ ਵੇਚੀ ਹੈ 65000 ਦੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ रेट वध गए ने ਹਾਂ कदों देने दे 1,58,000 ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ रेट कदों वटे ने 5-6,000 ਰੁਪਏ ਵਧਿਆ ਰੇਟ
सेंटर इसको नट करता बेटा फुल टाइट हो गया